दोस्तों, मैं रॉकी आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बाबों के नेचर, मतलब सभी बाबों का क्या हम देखते हैं सभी बाबों में। दोस्तों, ये डिस्कशन हमने पहले चैप्टर में भी की थी, तो आज मैंने फुली इधर सब कुछ लिख दिया है। इससे आपको थोड़ा जल्दी पता चल जाएगा, जल्दी कुंडली सीख जाओगे। तो दोस्तों, आपको सभी को पता है कि हमारे 12 घर होते हैं कुंडली में, और उसको में 12 होते हैं, ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। तो दोस्तों, ये केंद्र, ये त्रिकोण और ये केंद्र हाउस जो होते हैं, ये 1st 4th 7th 10th, ये मैंने सीरियल वाइज इधर लिख दिया है। त्रिकोण जो होते हैं वो 1st 5th और 9th, ये मैंने इधर मेंशन कर दिया है। जो त्रिक भाव होते हैं यानी बुरे घर, वो तुम्हारे 6 8 और 12 12, ये हमारे बुरे घर होते हैं। जो हमारे इष्ट देव होते हैं, ये पंचम भाव में को मिली राशि के गुरु, यानी कुंडली में जो आपका पंचम भाव है, यानी ये वाला पंचम भाव, इसमें जो राशि है उसके जो गुरु है वो हमारे इष्ट देव होते हैं। इसकी हम आगे जाके तुलना करेंगे। इष्ट देव मीन जो हमें हमारी सहायता करते हैं, मतलब जिसकी पूजा से हम सारी कुंडली को, मतलब कुछ भी जीत सकते हैं। हमेशा कुंडली में इष्ट देव और लग्नेश की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, आइए चलते हैं भावों में। ये है हमारा प्रथम भाव, जिसे आप सभी को पता है। तो दोस्तों, ये जो हमारे भाव है घर, ये फिक्स रहते हैं, ये याद रखना। इनमें जो राशि होती है, जो ग्रह होते हैं, वो आगे मूव करते हैं। ये जो घर है वो फिक्स रहते हैं, जो प्लैनेट होते हैं वो आगे मूव करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा प्रथम भाव, जिससे हम शरीर, रंग, आकृतिक रूप, ज्ञान, बल और इंसान का नेचर देखते हैं। ये द्वितीय भाव यानी सेकंड हाउस, जिसे हम धन, जो जोड़ा यानी कुटुंब, जो वाणी, इसे हम वाणी और हमारी फुल फैमिली, इससे हम देखते हैं। तो दोस्तों, ये तृतीय भाव यानी तीसरा, जिससे हम छोटे भाई बहन, छोटी यात्रा, अधिक मेहनत वाला घर और गर्दन, हम इससे देखते हैं। ये भी आज के टाइम में अच्छा घर नहीं माना जाता, क्योंकि ये अधिक कठिन मेहनत वाला घर होता है। ये हमारा चतुर्थ भाव यानी मातृघर, इससे हम सुख सुविधा, माता, जमीन, वाहन, सुख सुविधा, फेफड़े और दिल, सब हम इससे देखते हैं। ये केंद्र का ये बहुत इम्पोर्टेंट भाव होता है। और ये पंचम भाव जो होता है, इसे हम संतान, बुद्धि, अपना लव, रोमांस, विद्या, सब कुछ हम इससे देखते हैं। ये त्रिकोण का घर होता है फिफ्थ, और ये त्रिक भाव छठा। षष्ठ भाव, इससे हम अपने एनिमी यानी शत्रु, चिंता, रोग, दुर्घटना और कंपटीशन, ये घर बहुत बुरा माना जाता है, सब इससे देखे जाते हैं। और सप्तम भाव, जिसे हम अपने लाइफ पार्टनर का घर बोलते हैं, 7th हाउस, अपने जीवन साथी, किसी भी चीज़ का मतलब साथी, काम, विवाह, बिजनेस, डेली बिजनेस, मतलब रोज की इनकम जो होते हैं, वो हम अपने 7th हाउस से देखते हैं। तो अष्टम भाव जो होता है, इससे हम अपनी आयु, मृत्यु, ससुराल, परेशानी, ये भी त्रिक भाव होता है, ये भी अच्छा घर नहीं होता, सब हम अष्टम भाव से देखते हैं, 8th हाउस से। ये नवम भाव जो 9th हाउस होता है, इसे हम कहते हैं भाग्य स्थान, पित्त स्थान भी कहते हैं। भाग्य, इसे हम अपना भाग्य देखते हैं। धर्म में मतलब रुचि, गुरु, पिता यानी विदेश की कोई यात्रा, सब हम नवम भाव से देखते हैं। दसम यानी 10th हाउस, दसम भाव, ये केंद्र का हाउस दसम, ये बहुत इंपॉर्टेंट हाउस होता है। इसे हम अपना कर्म, कारोबार, पद, टांगे और प्रोफेशन, मतलब काम काज क्या है, किसी के नीचे नहीं लगना पड़ना, मतलब सब कुछ हम दसम भाव से देखते हैं। एकादश भाव यानी 11वां भाव, इसे हम लक्ष्मी घर बोलते हैं।
इससे हम अपने बड़े भाई बहन, छोटी बीमारी, मतलब इससे भी हम आज के समय में अच्छा नहीं है इस समय, क्योंकि बीमारी का अलग घर होता है ये छोटी बीमारी। चलो खैर, दशम भाव यानी 12वां हाउस, इससे हम अपनी मृत्यु, अस्पताल में भर्ती, अस्पताल के खर्चे, बगैर के खर्चे, और विदेश में बसना। इससे हम विदेश में बसना, इसलिए हमें इसे थोड़ा अच्छा घर भी मान लेते हैं, पर ये बहुत बुरा घर होता है, ये त्रिकोण होता है। तो दोस्तों, ये है हमारे सभी घर, ये केंद्र के जो मैं बताया, ये त्रिकोण और ये त्रिकोण, ये मैंने इधर मेंशन कर दिया है। आप इसे एक स्क्रीनशॉट इसका ले लो अच्छी तरह, और इसे एक बार ध्यान से देखना और इष्ट देव के बारे में समझना। जो पंचम भाव में राशि को जो गुरु होते हैं, मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। आगे लेता हूँ दोस्तों, नमस्कार।